दोस्तों नमस्कार। स्वागत है आपका मेरा YouTube चैनल नागरजिदा सॉल्यूशन में। दोस्तों मेरे पास कई प्रकार के कमेंट्स आ रहे हैं जो नए रिपेयरिंग करने वाले बंधु हैं, खास करके वो ये जानना चाह रहे हैं कि चार्जिंग सॉकेट लगाने का सही तरीका क्या होता है, कैसे स्मार्टफोन का चार्जिंग सॉकेट अच्छे से लगाएं जिससे प्रॉपर फिनिशिंग भी आए और प्रॉपर बैटरी चार्ज हो। तो इसी टॉपिक को लेके आज हम वीडियो बनाएंगे। मैं आपको बताना चाहूँगा कि चार्जिंग सॉकेट लगाने का सही तरीका, सही प्रोसेस क्या होता है। आइए देखते हैं कि कैसे चार्जिंग सॉकेट लगाया जाता है। दोस्तों मेरे पास ये MI का फ़ोन है। आज मैं इसकी चार्जिंग सॉकेट लगाकर दिखाऊंगा आपको कि कैसे फिनिशिंग से इसकी चार्जिंग सॉकेट लगाई जाएगी। सबसे पहले ये फ़ोन को हम खोलेंगे, ओपन करेंगे। मेरे पास बहुत सारे ऐसे फ़ोन आते हैं दोस्तों जिसकी चार्जिंग सॉकेट कहीं बदली हुई होती है और इतने गंदे तरीके से उसमें काम किया होता है, सारे पॉइंट्स आपस में मिले होते हैं जिससे प्रॉपर फीलिंग भी नहीं आती है अच्छी चार्जिंग सॉकेट की और उसका परफॉर्मेंस भी प्रॉपर नहीं मिल पाता उससे। ये MI का Note 5 फ़ोन है। ये चार्जिंग सॉकेट है। हम ये चार्जिंग सॉकेट बदलेंगे। अब इसको हम PCB स्टैंड में लगाएंगे। उसके बाद में हम सोल्डरिंग पेस्ट लगाएंगे। पेस्ट अच्छी ब्रांड का होना चाहिए दोस्तों, इससे काम करने में मजा आएगा। ये मैकेनिक कंपनी का पेस्ट है। अब उसके बाद हम SMD लेंगे। पहले पुराना चार्जिंग सॉकेट निकालेंगे। SMD को प्रॉपर स्टेबल ना रखें, मूव करते रहें। ये देखिए दोस्तों, जितनी फिनिशिंग से अगर आप चार्जिंग सॉकेट निकालेंगे उतनी ही फिनिशिंग से लगेगा। निकालने में ध्यान रखना है दोस्तों, कई बार ये पॉइंट मिक्स हो जाते हैं, आपस में मिल जाते हैं। अब इसकी हम क्लीनिंग करेंगे। साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें दोस्तों। थोड़ा सा PPT पेस्ट लगाएंगे। PPT पेस्ट को प्रॉपर उसके बाद हम एक चार्जिंग सॉकेट लेंगे बढ़िया क्वालिटी वाला। चार्जिंग सॉकेट लगाने के पहले थोड़ा PPT पेस्ट सॉकेट के पॉइंट्स पर लगाएं अच्छे से, ताकि ये जल्दी पकड़ कर ले और दोबारा उखड़े नहीं। इसको हल्का हल्का हम रिसॉल्व करेंगे। ये देखिए दोस्तों,
उसके बाद में हल्का पेस्ट लगाएंगे। अपनी जगह पर रख देंगे वापस, बिल्कुल आराम से दोस्तों, कोई जल्दबाजी नहीं। जितनी फिनिशिंग से काम होगा उतना अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। देखिए दोस्तों, अपने आप चार्जिंग सॉकेट अपनी जगह पर बैठ चुका है। सारे पॉइंट्स ऑटोमेटिक रिसॉल्व हो गए हैं। आपको आयरन की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी इसमें। ये ठंडा हो जाए फिर हम इसको एकदम क्लीन सफाई करेंगे। दोस्तों, ये चार्जिंग सॉकेट लग चुका है। मैंने इसको साफ क्लीन कर दिया है आईपी से। देखिए कितनी फिनिशिंग से सभी पॉइंट्स लगे हैं। कई दोस्त हमारे आयरन लगाने से ये पॉइंट्स आपस में मिला देते हैं, जिससे चार्जिंग होने में दिक्कत आती है या फिर चार्जिंग परसेंटेज बढ़ने में दिक्कत आती है। अभी मैं आपको चेक करके बताता हूँ ठीक से लगा है या नहीं चार्जिंग सॉकेट। देखिएगा दोस्तों, एक बार में प्रॉपर चार्जिंग सॉकेट लगा है फिनिशिंग से, और ये बैटरी हमारी प्रॉपर चार्ज होने लगी है। सो दोस्तों, आपको और भी कोई काम का तरीका सीखना हो हमें कमेंट्स ज़रूर कीजिए, बताइए। जो मुझे आता है ज़रूर बताऊंगा। मुझसे जुड़े रहिए। हम अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हो सके तो शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच।